तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो आज हमारी इस नीचे ये बैठी एक बजीज, इसने इस ट्रे में अंडा दे दिया और ये इसमें ही बैठी हुई थी कितनी देर तक, क्योंकि हमारे सेटअप पर मटका है हो गई है कम। तो इसने यहाँ दे दिया है अंडा और इस पर ही ये बैठी थी सुबह से। अभी अभी जस्ट मैंने वीडियो स्टार्ट करी जब ये उठी है। और बाकी आप हमारे बाकी बजीज भी देख सकते हैं कितने हेल्दी और कितने बढ़िया है। तो गाइस देख सकते हो आप, ये बजीज अपने अंडे को वापस अपने नीचे ले लिया है और इसे सेक रही है। तो ये दृश्य देखकर काफ़ी अच्छी खुशी मिलती है कि हमारे बजीज नीचे तक भी ब्रीड कर लेते हैं।